दोस्तों नमस्कार। आज का टॉपिक है 5 साल का बच्चा के लिए सर्दी खांसी बुखार होता है तो हम क्या करते हैं, डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो डॉक्टर क्या इलाज देता है, क्या ट्रीटमेंट देता है, वही जानकारी देंगे। या मेरे पास इस तरह का पेशेंट आता है 5 साल का बच्चा, सर्दी खांसी बुखार माथा में दर्द, तो हम उसको क्या इलाज देते हैं, आज वही जानकारी आपको हम देंगे। प्लीज़ वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, नहीं किए हैं तो। चलते हैं अपना टॉपिक पे। ये 5 वर्ष के लिए है, बच्चा के लिए। फीवर, कफ एंड कोल्ड, हेडेक, सर्दी खांसी बुखार माथा में दर्द। तो डॉक्टर के यहाँ जाते हैं तो डॉक्टर कुछ कभी जांच भी ले देते हैं, जैसे एमपी किट, वीडाल किट, टीसी डीसी लिख देते हैं। अगर रिपोर्ट नॉर्मल आता है, एमपी वीडाल किट नॉर्मल आता है, टीसी डीसी ठीक ठाक है, सिर्फ स्नोफिल बढ़ा हुआ है, हाँ, और कुछ नहीं है, तो उसमें क्या देते हैं अभी बताएंगे। नंबर 1 में टेक्सिम O100 mg DT डिस्पोजेबल टेबलेट 10 टेबलेट, हाफ सुबह हाफ शाम। दूसरा में हो गया आपको लिवोसेटियम किड 10 टेबलेट 1:1 नाइट टाइम। डोलो 500 mg 7 टेबलेट, हाफ टेबलेट सुबह हाफ टेबलेट शाम बुखार रहने पर। कोस्कोपिन पीडी पेडियाट्रिक CFY 5 ml सुबह शाम। और एजिथ्रल 100 mg 10 टेबलेट 1:1। तो दोस्तों ये सारा एमपी विडाल नॉर्मल आ रहा है, टीसी काउंट भी ठीक है, टोटल का शॉर्ट काउंट ठीक है, डीसी में स्नोफिल बढ़ा रहा है, थोड़ा सा निमोनिया बता रहा है। तो उसमें टेक्सिम O100 mg DT डिस्पोजेबल टेबलेट 10 टेबलेट है, आधा टेबलेट सुबह आधा टेबलेट रात में। दूसरा में लिवोसेटियम किड है 10 टेबलेट, एक टेबलेट रात में बेड टाइम। डोलो 500 mg 7 टेबलेट है, आधा टेबलेट सुबह आधा टेबलेट शाम, बुखार रहेगा तब। अगर बुखार नहीं रहेगा तो नहीं खाना है, नहीं, ये आपको ज़रूरत के हिसाब से SOS। और ये उसके बाद कफ सिरप में कोस्कोपिन PD बच्चा के लिए आता है, सिरप 60 ml में आता है। कोस्कोपिन PD 5 ml सुबह, 4-5 ml सुबह, 4-5 ml शाम में। 5 ml देने से ठीक रहेगा, 5 ml सुबह 5 ml शाम। एजिथ्रल 100 mg का टेबलेट आता है, 10 टेबलेट, एक टेबलेट रोज। इतना में 4 से 5 दिन में बच्चा क्लियर हो जाएगा इंशाल्लाह, ऊपर वाला चाहता। अब रहा सवाल, इसमें कुछ परहेज भी है और कुछ साइड इफ़ेक्ट भी है। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। हम कल वीडियो नहीं बना पाए, मन उदास था क्योंकि सब्सक्राइब बढ़ता ही नहीं है, तो आने का मन नहीं करता वीडियो बनाने। लेकिन फिर आज दिल कहा कि नहीं, एक दिन छूट गया, दोस्तों को तकलीफ़ होगा तो चलो बनाते हैं फिर। तो आज ये लेके आए हैं 5 साल का बच्चा के लिए सर्दी खांसी बुखार हेडेक में। तो ये हो गया आपको मेडिसिन। अब परहेज में इसमें है, जैसे सुबह शाम रोटी दीजिए, दिन में चावल, गुनगुना पानी, और फ्रिज का सामान जैसे पानी होता है फ्रिज का, या कोई सामान रख दिया, उसको ठंडा वाला नहीं खाना है, केला दही खट्टा नहीं खाना है, और सुसुम पानी पिलाना है। और इसमें साइड इफेक्ट में जैसे जी मत लाना, उल्टी होना, या बच्चा चक्कर, या फिर पेट खराब हो सकता है, लेकिन होता नहीं है, नॉर्मली आपको बता देते हैं। ऐसा हो तो अपने डॉक्टर से मिल करके अपना ये वीडियो केवल आपकी जानकारी के लिए हम बनाए हैं, ना कि आपके यूज़ के लिए, आपको जानकारी देने के लिए। अब इस वीडियो से संबंधित अगर आपको कुछ कमेंट करना है तो पूछ सकते हैं, या और भी अगर कुछ जानना चाहते हैं तो आप बिना झिझक पूछ लें। दोस्तों पिछले 18 साल से हम प्रैक्टिस करते हैं और 24 साल से इसी लाइन में हैं हम। 24 साल से इसके अलावा हम दूसरा कोई काम नहीं करते। तो अब कितना लंबा अनुभव है, एक्सपीरियंस है मुझे, आप अच्छी तरह से जानते होंगे। तो प्लीज़ वीडियो को सब्सक्राइब किया, लाइक किया। जय हिंद, जय भारत।